रेगिस्तान की सूखी जमीन पर अचानक एक सेब का बीज उड़कर गिर गया। हरे रंग का एक तोता उस बीज को देखकर आश्चर्यचकित हो गया। तोते ने हर रोज उस बीज को पानी डालकर पोषित किया। धीरे धीरे बीज से एक छोटा पौधा उग आया। तोते ने पौधे को लगातार पानी दिया और वो पौधा बड़ा होकर एक छोटा पेड़ बन गया। उस पर कई सफेद पत्ते लग गए। लेकिन अचानक तेज तूफान आया और सारे पत्ते उड़कर चले गए। तोता बहुत उदास हो गया और आसमान की ओर देखकर रोने लगा। तभी बारिश हुई और सेब के पेड़ पर फिर से सेब लग गए। तोता बहुत खुश हुआ और